तो हेलो फ्रेंड्स, रोई मोटर गैरेज चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज हम मेरे पास एक रॉयल एनफील्ड क्लासिक बाइक आया है। तो इसमें एक प्रॉब्लम आया है। प्रॉब्लम को देखिए, ये देखिए इस तरह का हैंडल घुमाने से इसके कट कट साउंड आ रहा है। साउंड को आप अच्छी तरह से सुनिए। तो बाइक का जो ओनर वो बोल रहे थे कि शोरूम में सर्विसिंग करने के बाद ही ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। ओके, तो ये प्रॉब्लम कहाँ से आते हैं ये फाइंड करने से काफ़ी दिक्कत होते हैं। तो मैंने अच्छी तरह से चेक करा, इसका सारे नाट वगैरह ये यहाँ पे बोल्ट सब चेक किया, तो सब टाइट था पहले से ही। तो कुछ लूज था, वो भी टाइट कर दिया, उसके बाद भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो चलिए खोलते हैं। पहले इसका व्हील निकाल लेते हैं हम। প্রতিযোগিতায় যারা নাম দিয়েছ তারা 21শে ফেব্রুয়ারি আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস উপলক্ষে নাম দিয়েছ, তারা চলে এসো। সামাজিক আর কল্যাণী অনুষ্ঠান আমাদের और सब। तो फ्रेंड्स, मैंने सब कुछ खोला और खोलते ही हार्डली का जो ऊपर का जो नट है ये चेक कर रहा। तो ये चेक करते वक्त देखिए ये लूज़ था, ये देखिए ये लूज़ था, और दूसरा भी हार्डलिक ये भी लूज़ था, दोनों लूज़ था। इसका प्रॉब्लम ये इशू आ रही थी। तो इसको टाइट करके आपको लगा के देखता हूँ साउंड ज़्यादा है कि नहीं ज़्यादा। तो मैंने इसके सब कुछ लगा दिया, मार्केट नहीं लगाया, क्योंकि हमने चेक करूँगा कि वो जो साउंड था ये जो रेसर का साउंड था या आपका जो मैंने दिखाया हार्डलिक का ऊपर का जो नट है वो उसके वजह से कि या रेसर की वजह से। ओके, तो चलिए अब हैंडल को घुमाते हैं। उनको घुमाओ। तो बैकग्राउंड में कुछ नॉइज़ चल रहे हैं, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और देखिए यहाँ पे कुछ उस तरह का साउंड नहीं है। तो काफ़ी सारे तो इससे भी प्रॉब्लम होता है फ्रेंड्स। तो ये नट, तो ये 12 नंबर का जो बोल्ट ये टाइट था। ओके, तो आप इसको भी चेक करिए। तो ये इसमें नहीं हो रहा था, इसलिए मैं हाइड्रोलिक को खोला स्टेप बाय स्टेप। तो हाइड्रोलिक में ही प्रॉब्लम था, आपको दिखाया। रेसर में कोई प्रॉब्लम नहीं था, और रेसर में ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता। जो प्रॉब्लम हाइड्रोलिक का ही है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।